हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो। तो आप सबको जैसे पता है अभी मैं उड़ीसा पे पहुंच चुका हूं। तो ये है मेरा कुछ गांव का नज़ारा, आप लोग देख सकते हो। ये है नदी यहाँ का। जो गांव में जो मज़ा फील होता ना, वो भाई शहरों में नहीं होता। आप जैसे साल 2 साल में अपने गाँव लौटते हैं ना, वो खुशी कुछ अलग रहता है। जैसे नदी के पास खड़े हो, ये जो टाइम अभी समय यहाँ पे बिताना, वो कुछ अलग ही है। दोस्तों के साथ थोड़ा बहुत मस्ती हो जाता है। और ये देख सकते हो, और ये है अपनी बाइक जो दिल्ली में था, अपना गोन क्लासिक था। और ये है मेरा पहली बाइक जो खरीदा हुआ था 2017 में। और मेरी बाइक कैसी लगी आप लोग को कमेंट में ज़रूर बताना। मिलते हैं अगले वीडियो में।